अगर आप मोटे हैं तो लोग सोचेंगे आप बहुत ज्यादा खाते हैं। अगर आप लीन हैं तो लोग सोचेंगे आपने स्टेरॉइड लिया है। अगर आप अच्छे कपड़े पहनोगे तो बोलेंगे ये दिखावा करता है। अगर आप सिंपल कपड़े पहनोगे तो बोलेंगे ये गरीब दिखता है। अगर आप सीरियस रहते हो तो आप बोरिंग हो। अगर आप खुश रहते हो तो लोग बोलेंगे आप इमेच्योर हो। अगर आप दिमाग लगाकर बोलते हो तो वही लोग आपको रूड बोलेंगे। अगर आप सक्सेसफुल हो तो आपको लोग एरोगेंट बोलेंगे। अगर आप सक्सेस नहीं हुए तो लोग आपको लेजी बोलेंगे। लोग तो बोलते रहेंगे, वो हमेशा आपको जज करेंगे, लेकिन आपका काम है जो आपको पसंद हो उसमें मेहनत करते रहना और आगे बढ़ते रहना।